वालेकुम मोहम्मद भाई, कैसे हो आप? अस्सलाम। मोहम्मद भाई, ये जो बकरे हैं तकरीबन आई थिंक 100-115 किलो के आसपास बकरे हैं। जी जी फादर। सफ़ेद बकरे हैं जिसको पालने का शौक़ है, जैसे मक्खी चीना 41 हाइट। हाँ, ये मक्खी चीना के 41 से भी ज़्यादा है। हाँ, और वज़न में 110 था। ये ज़्यादा ही होगा। 110। ये बकरीद तक बकरा 120 किलो पे रहेगा। ये मैं इंशाल्लाह गारंटी देता हूँ। और इसका मांग कितना रहे हो आप? ये बकरे को तो ऐसे 1.25 लाख। मतलब मेरी किसी से बात भी चली है, ओके, तो 1.25 लाख से ज़्यादा ही पैसा लगा चुके हैं। चलिए, तो हो सकता है वो दे भी दूँ मैं उनको। हाँ, और ये पलटी लायक है। हाँ, पलटी 140 का पोटेंशियल लगता है। 100% बकरा है ये। ठीक है। पलटी लायक। मोहम्मद भाई के पास अगर आप पालना चाहो तो 3600 इज़ व्हाट ही इज़ चार्जिंग पलाई। ज़रूरी नहीं है कि आप यहीं पे रखो, आप कहीं भी लेके जा सकते हो। ये सारे बकरे इसमें से मोहम्मद भाई आपको छाट के दे देंगे कौन सा बकरा पालने लायक है। सभी तो पालने लायक नहीं रहेंगे, नहीं, सब ठीक नहीं है, है। बट खाली अच्छे इसमें- कुर्बानी के लिए अच्छे बकरे इसमें माशाल्लाह। एक बकरा ये लेटा पड़ा है ना, ये भी पलटी का बकरा है। बहुत सिंगार का अच्छा बकरा है ये। वो खा लिया, सो रहा है। स्लीपिंग। चलिए, थैंक यू सो मच मोहम्मद भाई, थैंक यू।